तो गाइस आपके गाड़ी में से भी थोड़ा बहुत टैपेट साउंड जैसा आवाज़ आ रहा है, तो उसमें कुछ करने का ज़रूरत नहीं है, जैसे कि हेड खोल के सब टैपेट वगैरह टाइट करना। हिमालयन में एक मतलब इशू आता ही है, जो कि मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ये जो आप देख सकते हैं इसे कहते हैं टाइमिंग चेन टेंशनर। फोकस पकड़ने, ये जो हिमालयन में आता है इसे कहते हैं टाइमिंग चेन टेंशनर। ये वाला चीज़ इजीली अवेलेबल हो जाता है 400 या 500 रुपये में। तो आपको हर वक्त हेड खोल के चेक करने का जरूरत नहीं है। काफ़ी सारे मैकेनिक ये चीज़ अवॉइड कर देते हैं कि उनको लगता है कि ये टैपेट कौन ऐसे टैपेट के स्क्रूज टाइट करते बैठते हैं, बट ये उसका इशू नहीं है। या फिर टाइमिंग चेन जो है उसको टेंशनर देता है, उसको टाइमिंग चेन के टेंशनर रहता है, उसके टीथ जो है वो खराब हो जाते हैं, वो सिर्फ अंदर लॉक हो जाता है और टाइमिंग चेंज लूज हो जाता है। उसकी वजह से वो टेंशनर है वो आवाज़ करने लगता है, टाइमिंग चेंज आवाज़ करने लगती है, कट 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 कट। तो ऐसे वक्त में हेड ना खोलते हुए आप टाइमिंग चेंज का जो इशू है, टेंशनर है, वो चेंज करा लो। और ऐसे हिमालयन 411 के टिप्स एंड ट्रिक्स, प्रोज एंड कॉन्स के लिए सब्सक्राइब टू माय चैनल। सो दैट्स माय टाइम, इट्स मिस्टर डार्को साइनिंग ऑफ।